अल्लाह के ज़ात के साथ किसी को शरीक ठहराना मसलन अल्लाह की इबादत के साथ बुतों को अपना खुदा मानना या किसी इंसान को अपना ख़ुदा मानना इससे अपनी मुरादें मांगना चाँद सूरज पत्थर को खुदा मानना और उसकी पूजा करना या अल्लाह की सिफ्त के साथ दूसरों को शरीक समझना मसलन अल्लाह ओलाद देता है हम अगर अल्लाह के साथ किसी और को मसलन किसी पीर फ़कीर को औलाद देने वाला माने तो ये शिरक है रिज् देना सिर्फ़ अल्लाह का काम है अगर हम किसी और के बारे में ये अकीदा रखें कि वो भी रिज देता है तो ये शर्क है शिर बहुत बड़ा जुल्म है नबी करीम सल वसम का फरमान है ख़बरदार तुम से पहले जो लोग थे वो अपने अम्बिया और साल की कब्रों को सईदा बना लिया करते थे सुनो तुम कबरों को सजदा ना बनाना मैं तुम्हें इससे मना करता हूँ अल्लाह ताला का फरमान है सुरजनसा में और अल्लाह की इबादत करो और इसके साथ किसी को भी शरीक ना ठहराओ और जिसने अल्लाह के साथ शिरक किया वो मारा गया जिसने अल्लाह के साथ शिरक किया उसकी तमाम आबादात तमाम नेकियां ज़ाया हो गई